हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज का हमारा टॉपिक है जो है टाइप ऑफ स्नीजर्स। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा पहला स्नीजर है वो है साइलेंट स्नीजर। देखिए, छी, छी। अब दूसरा वाला जो है एक के साथ एक फ्री वाला। देखिए, अच्छी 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 अच्छी। तो अब तीसरा वाला जो है द अनस्टॉपेबल। तो देखिए, हाँ वो ना, हाँ, अच्छी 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 अच्छी। चौथा वाला जो है लाउड स्नीजर। देखिए, अच्छी अच्छी। देखते हैं पांचवा और आखिरी वाला जो है आदत से मजबूर, जिसे छींक खाने के बाद कुछ ना कुछ बोलने की आदत होती है। देखिए, अच्छी, हे राम, अच्छी, हे राम, अच्छी, या अल्लाह, अच्छी, या खुदा, अच्छी, ओह गॉड, अच्छी, ओह गॉड। तो आज का हमारा वीडियो यहीं तक था। आई होप कि आपको पसंद आया हो। और अगर आपको पसंद आया है तो आप जानते हैं आपको लाइक का बटन दबाना है। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस चैनल पे नए हैं तो यहाँ सब्सक्राइब का बटन आएगा, आप वहाँ दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको मेरे वीडियो पे कोई रिव्यू देना है तो कमेंट बिलो। ओके, बाय।